वाह, कितनी सारी गाड़ियाँ हैं। ये सब आई हैं रेस देखने। सब गाड़ियाँ हैं, बस है, कार है, सुपर कार है, एरोप्लेन, ट्रक, बाइक, ये क्या टैंकर भी आया है, स्कूल बस भी आई है, ये प्लेन, ये ऊपर उड़ के जा रही है आगे। वाह, टैक्सी भी है, ये बड़ा वाला ट्रक भी आया है देखने। ये तीनों गाड़ियों में आज तो रेस है, इसमें से देखते हैं कौन जीतता है। ये सब आए हैं रेस देखने। हाँ, देखते हैं रेस, पहले रेस कौन जीतता है। ये सब गाड़ियाँ रेस देखने आई है। ये तीनों गाड़ियों के बीच प्रतियोगिता है, देखते हैं कौन जीतता है। हाँ, मैं तैयार हूँ, मैं ही जीतूंगी। हाँ, नहीं, मैं जीतूंगी, रेस मैं जीतूंगी। अच्छा, तो देखते हैं कौन जीतता है ये रेस, ये तीनों का। तो देखते हैं कौन पहले यहाँ जीत पहुँचता है। और यहाँ पे बस पहले पहुँचा और यहाँ पे टैक्सी हार गई। अब देखते हैं ये दोनों में भी अब रेस है। और यहाँ पे हाँ तैयार है, ये दोनों तैयार हैं। और ये स्टार्ट हुआ इनका रेस और ये रहा, ये इसमें से ये जीत